खांसी, जुकाम, टीबी, कफ इत्यादि रोगों में किसी वरदान से कम नहीं है। थोड़ी सी भून करके इसको रूमाल में बांध करके यदि इसको सूंघते रहें तो नाक नहीं टपकती। सिर में कैसा भी दर्द हो, दांतों में दर्द हो, या काली जीरी, इस समय ये समझ लीजिए कि वरदान साबित होती है। काली जीरी को गर्म पानी में डाल करके यदि इससे कुल्ला किया जाए तो दांतों का दर्द बिल्कुल बंद हो जाता है। इसकी थोड़ी तासीर गर्म है, इसलिए इसको ज्यादा मात्रा में नहीं, इसको थोड़ी ही मात्रा में इसको लेना चाहिए। जिनका हाई ब्लड प्रेशर होता है वो थोड़ा इसको कम लें। गर्भवती माताओं के लिए भी इसको थोड़ा कम लेने की जरूरत है। ठीक है, बहुत ज़्यादा ले लिया तो इससे गर्भपात होने की भी संभावना होती है, इसलिए इसको थोड़ी मात्रा में लें और इसको लें जरूर। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है।